Thank you. 24 न्यूज़ चैनल 7 सभी हम इसमें मेरा बस्ती में विजिट हुआ है और हम थैंक यू इसमें विजिट किया है। इसमें ये रोड जो हम लोग PMJ का पर्स लॉन्चिंग है, उसके बाद ये वाला रोड को अभी देखने से अभी ब्लॉक हो गया। हम कॉन्सर्न डिपार्टमेंट को हम कागज़ भी एप्लीकेशन ड्रॉप किया, फिर पब्लिक बहुत चर्चा करता है, इसलिए तो डिपार्टमेंट को भी हम बोला है, कागज़ भी दिया है, अभी तक एक्शन नहीं हुआ है। इसमें ये लैंडस्लाइड हुआ था 19 जून को हुआ था, अभी तक आज तक नहीं हुआ है। तो डिपार्टमेंट से कॉन्सर्न डिपार्टमेंट से कभी आज खबर खाती नहीं है, इसलिए हम भी उसमें पेपर कॉन्सर्न डिपार्टमेंट को हम कागज़ भी दिया है, वो वाला अभी तक रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। इसलिए तो ये दरख्वास्त करता हूँ ये डिपार्टमेंट से और ये मेरा वो कौंसल ये MLA को और ये सरकार के द्वार से हम बहुत रिक्वेस्ट करता हूँ, ये वाला को हम लोग का रोड कनेक्शन वाला का कर देने से आने से अच्छा है। उसके बाद ये रोड जो बहुत इम्पोर्टेंट है, ये लपतप से बालापुर निकल जाता है, सगाली से बाया करके इसमें हम लोग का पेश बस्ती में गुजर जाता है। उसमें बस भी जाता है और सोमो भी जाता है, पेशेंट भी यहाँ से उतरता है। अभी पूरा सुनसान हो गया, इसीलिए बहुत दुखी में है। इसीलिए तो डिपार्टमेंट से हम इन्हीं से ये जल्दी थोड़ा एक्शन लेने से देखिए मेरा हो हम ये पब्लिक से और ये अपील है, और मेरा पंचायत लीडर का JPC तरफ से भी हम अपील है, ये बड़ा थोड़ा कर देने से अच्छा है, वो मेरा मांग है ना। इसमें तो इस 19 में रात में हुआ है, रात में करीब 12:30 बजे में PM में किया था, PM में किया था, रात में हुआ था। इसमें कोई इंजर्ड तो नहीं है। डिपार्टमेंट तो हम दिया तो 21 को दिया था, जून में 21 को हम दिया था, अभी तो इसमें रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है।